हेलो दोस्तों, मैं आप लोगों के एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। इसमें वीडियो में बताने वाला हूँ कि बच्चों को सर्दी जुकाम में कौन सी सिरप और कौन सी दवाइयाँ देनी चाहिए और बच्चों को ऐसी कौन सी दवाई दी जाए ताकि उनके सर पे कोई साइड इफ़ेक्ट फिर उन्हें कोई नुकसान ना पहुँचे। यदि आप मेरे चैनल नए हैं तो मेरे चैनल DRX प्रकाश मेडी लाइफ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें और वीडियो को बगैर स्किप हुए लास्ट तक देखें ताकि मेरे चैनल की कोई बातें आप लोगों से मिस ना हो और इस वीडियो की खासकर बातें आप लोगों से मिस ना हो ताकि बच्चे को कोई नुकसान ना पहुँचे। मैं आप लोग के बीच में एक ZXP सिरप लेकर आया हूँ जो डॉक्टर रेड्डी कंपनी की। यह बहुत ही पावरफुल है। इसमें बच्चे के लिए सर्दी जुकाम और खांसी, इसमें तीनों चीज़ों का मिश्रण करके सिरप है। यदि आपके बच्चे को बुखार या सर्दी जुकाम ऐसा कुछ लग गया हो तो आप डॉक्टर रेड्डी कंपनी की सिरप जो ZXP आती है वह बच्चों को आपको दे सकते हैं। बट इसमें क्या क्या होता है, क्लोरोफाइनिमिन और पैरास्टामॉल, हाइड्रोक्लोराइड और सोडियम क्रिप्ट और मेंथोल सिरप, इन सब चीज़ों से मिलकर बनाया गया है। बट यदि आपका बच्चा 2 से 5 वर्ष का है यानी कि 2 से 5 साल का है तो आप इसको 2.5 ml सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। यदि आपका बच्चा 5 से लगा के 10 साल तक है तो आप 5 ml सुबह से दोपहर तक 3 टाइम दे सकते हैं। लेकिन बात यह है यदि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट हो रहा है तो आपके बच्चे को पेट दर्द होना, जी मतली होना, साथ में पलटी होना या फिर चक्कर आना, ऐसे बहुत सी दिक्कतें आ सकती हैं। बट ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी यदि आप सही प्रकार से डोज देंगे। और यदि आप इस सिरप का सेवन अपने बच्चे को करा रहे हैं तो आप अपने बच्चे को चीनी वगैरह, जैसे चीनी है, खट्टा चीज़ है, चावल, इन सब चीज़ों का परहेज जरूर करवाएं ताकि यह जो सिरप बहुत ही पावरफुल सिरप है और अपने बच्चे को अच्छी तरीके से रिजल्ट दे सके। यदि अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे को सब्सक्राइब कर लें और